शहद में डाल के और इसको चम्मच की सहायता से अच्छे से घोट लेंगे। अच्छे से इसको चम्मच की सहायता से हमें अच्छे से मिलाते रहेंगे और इसको करीब आप मिलाते रहेंगे कम से कम 2 या 3 मिनट तक ऐसे ऐसे घोटते रहेंगे इसको आराम से। और इसके पश्चात तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से एक बात और बताना चाहता हूँ कि आप हमारे वीडियो में नए हैं तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें, ताकि हमें आपका अच्छी से घरेलू नुस्खा दे सकें और हम आपको अच्छे से समझा सकें। दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, ज़रूर से ज़रूर लाइक करें, ताकि आपको अच्छी सी वीडियो मिल सके आपकी हेल्थ के बारे में और आपकी हेल्थ अच्छी रहे। इसलिए हमें दोस्तों इसको अच्छे से घोटते रहेंगे। उसके बाद हम शाम के टाइम में इसको 2 से 3 पर ले सकते हैं, जिससे आपको आराम मिलेगा और ये आप एकदम गले को एकदम आराम से खोल देगी, जिससे आप कोयल की जैसी वाणी बोल सकते हैं। जैसे गले में बहुत ज़्यादा खरांच हो रही हो या बहुत ज़्यादा जुकाम से पीड़ित है तो इसको शाम के टाइम अपनाएं इस नुस्खे को। दोस्तों ऐसे नुस्खे आपको मिलते रहेंगे हमारे YouTube चैनल पे। धन्यवाद दोस्तों, अगली वीडियो में मिलते हैं।